बर्तन बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसुची बड़ सूचना। राज्य को मारी आसुची भयंकर पश्चिमा झड़। 70 राज्यर एही सब जिले में प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना। एपटे आगक आहरी बढ़ शीतर परिमाण पुणी थर शीत। एसबू जिला को हाई अलर्ट जारी कला पानीपाग विभाग। राज्य में 2 दिन पर आहरी बढ़ शीत। हाड़भंगा शीतर थर सारा ओडिशा। वृद्ध और शिशु सावधान, घर बाहर मना। हेलो फ्रेंड्स, मु शक्ति आप देखुं आज ताजा खबर। तेज आपको नहीं कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन आज वीडियो रे आपण माने जानि परिबे। तो ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मान को वीडियो को शेयर करनियतु। जदि आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाथी तो निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुआ बेल आइकन को बज रखथांतु। तेबे राज्य रे बढ़िबो तापमात्रा, कमिबो शीत। वायुमंडल में आर्द्रता वृद्धि कारण आगामी 3 दिन राज्यर उपकूल नहीं उत्पांत पर्यंत किछि जिले में घन कुहुड़ी पड़ार संभव रही आज अपराह्न भारतीय पानीपाग विभाग भुवनेश्वर स्थित आंचलिक केन्द्र पक्षर जारी एक सतर्क सूचना कहुई। तेज 17 तारिख में पाग बदल पश्चिमा झड़ प्रभाव में राज्यर किछि जिले में हालकारु मध्यम धरणर वर्षा होगाकू थिबा बेले किछि जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा बोली पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे उत्तरा ठंडा शुष्क वायु प्रभाव कमिया परे राज्य को जलीय बाष्पूर्ण वायु प्रभावित होउछि। फल राज्य में तापमात्रा स्वाभाविक ठारू 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत वृद्धि होइछे। गुरुचाप बलय प्रभाव में उत्पांतर उपकूल सबुठी घन कुहुड़ीर आस्तरण देखा मिली। तेबे गत 24 घंटा मध्य तालचेर रे अति घन कुहुड़ी दृश्यमान होइछे। आज सकाळे तालचेर रे दृश्यमान 20 मीटर रही बेले अनुगुल, जाजपुर एवं चांदबाली रे 50 मीटर, कटक रे 90 मीटर, बालेश्वर, ढेंकानाल एवं भुवनेश्वर रे दृश्यमान 100 मीटर रही। तेबे आसंता 2 दिन पर्यंत एभली कुहुड़ी जारी रहिबो, परे पुणी शीत बढ़िबो। एपटे आसंता 24 घंटा मध्य घन कुहुड़ी पई अनुगुल, ढेंकानाल, कटक, केन्दुझर, जाजपुर, खोर्धा, भद्रक, नयगढ़ एवं कंधमाल जिला को येलो अलर्ट जारी कर सेपटे पश्चिमा झड़ प्रभाव में आसंता 17 तारिख किसी जिले में प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी करिछि पानीपाग विभाग। सुंदरगढ़, केन्दुझर, मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, कटक एवं ढेंकानाल रे 1 ରୁ 2 स्थान रे अति प्रबल वर्षा बोली कहुछि। तेबे घन कुहुड़ी संभावना थी संपृक्त जिलार जिलापाल को चिठी लिखिछि एसआरसी। घन कुहुड़ी समय दुर्घटना रोकने आवश्यक पदक्षेप ग्रहण करने पुलिस एवं परिवहन विभाग को निर्देश दिया जाइछे।